Hello kids, welcome back to our channel Official Halima Khan. Today we are learning 25 construction vehicle name. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है एक्सकवेटर. इसको हिंदी में कहते हैं खुदाई मशीन. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है बुलडोज़र. बुलडोज़र को हिंदी में कहते हैं बुलडोज़र. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है डंप ट्रैकर. इसको हम हिंदी में कहते हैं डंप ट्रैकर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है क्रेन. क्रेन को हम हिंदी में कहते हैं क्रेन. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है कंक्रीट मिक्सर. इसको हम हिंदी में कहते हैं कंक्रीट मिक्सर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है रोड रोलर. इसको हम हिंदी में कहते हैं रोड रोलर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है बैकहो लोडर. इसको हम हिंदी में कहते हैं बैकहो लोडर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है फोर्कलिफ्ट. फोर्कलिफ्ट को हम हिंदी में कहते हैं फोर्कलिफ्ट. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है व्हील लोडर. इसको हम हिंदी में कहते हैं व्हील लोडर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है मोटर ग्रेडर. इसको हम हिंदी में कहते हैं मोटर ग्रेडर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है ट्रेंचर. इसको हम हिंदी में कहते हैं ट्रेंचर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है स्क्रैपर. स्क्रैपर को हम हिंदी में कहते हैं स्क्रैपर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है पाइल ड्राइवर. पाइल ड्राइवर को हिंदी में कहते हैं पाइल ड्राइवर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है बूम लिफ्ट. इसको हम हिंदी में कहते हैं बूम लिफ्ट. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है टेली हैंडलर. इसको हम हिंदी में कहते हैं टेली हैंडलर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है डंपस्टर. इसको हम हिंदी में कहते हैं डंपस्टर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है स्किड स्टीर लोडर. इसको हम हिंदी में कहते हैं स्किड स्टीर लोडर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है वाटर टैंकर. इसको हम हिंदी में कहते हैं वाटर टैंकर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है पेवर. इसको हम हिंदी में कहते हैं पेवर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है फ्लैट बेड ट्रक. इसको हम हिंदी में कहते हैं फ्लैट बेड ट्रक. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है सीमेंट पंप. इसको हम हिंदी में कहते हैं सीमेंट पंप. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है एरियल वर्क प्लेटफॉर्म. इसको हिंदी में कहते हैं एरियल वर्क प्लेटफॉर्म. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है कॉम्पैक्टर. इसको हम हिंदी में कहते हैं कॉम्पैक्टर. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है कैटरपिलर ट्रैक्टर. इसको हम हिंदी में कहते हैं कैटरपिलर ट्रैक. प्यारे बच्चों ये देखिए, ये है ट्रेंचिंग मशीन. इसको हिंदी में कहते हैं ट्रेंचिंग मशीन.